Common man versus online shopping. Welcome back to another episode. एक कैटेगरी जो हमने अभी तक टच नहीं की थी, and a lot of you have been commenting and messaging us के we should cover it, is the home textiles, जिसमें towels होते हैं, उसमें bathrobes हैं, आपका bed sheets, pillow covers and so on and so forth. तो एक कंपनी है, उसका इंस्टाग्राम मुझे बहुत एक्साइटिंग लगता है बिकॉज आई हैव सीन अ लॉट ऑफ देयर एड्स एंड अ लॉट ऑफ देयर कोलैबोरेशंस एंड आई हैव आल्सो सीन देयर स्टोर इन लाहौर. दे हैव अ फिजिकल स्टोर इन वन ऑफ द मॉल्स ओवर देयर. आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली व्हिच वन. अ वेरी एक्साइटिंग इंस्टाग्राम पेज. तो आज लेट्स टेक यू थ्रू अ जर्नी. उनकी वेबसाइट देखते हैं एंड लेट्स ऑर्डर कपल ऑफ थिंग्स फ्रॉम देयर. सो लेट्स सी देयर न्यू अराइवल सेक्शन किस तरह से है. ब्यूटिफुल. आई लव हाउ द वेबसाइट लुक्स. मुझे ये क्लियर और क्रिस्प वेबसाइट्स पसंद हैं. यू हैव सीन माई रिव्यूज़. आई थिंक ये बड़ी आंखों को भी सूदिंग होता है एंड इट्स वेरी इजी. वन थिंग जो मुझे एज अ शॉपर एक कन्वीनियंट लगती है, 1 2 3 4 5 6 मुझे नहीं पसंद. स्लो लोड कर दें कि यहाँ तक आएँ तो और आपके आइटम्स लोड हो जाएं. आई डोंट लाइक स्किपिंग पेजेस बट इट्स अ वेरी क्रिस्प वेबसाइट. इन्होंने थ्रेड काउंट का भी आपको दिया हुआ है. दे हैव गिवन यू कैटेगरी फिल्टर फॉर द थ्रेड काउंट. प्रोडक्ट आप क्या देख रहे हैं. सो फॉर एग्जाम्पल लेट्स गो फॉर सॉलिड्स एंड देन लेट्स सेलेक्ट बेडशीट सेट. ठीक है. एंड देन थ्रेड काउंट दिया हुआ है इन्होंने 200 से 1000 का. आई डोंट थिंक 1000 का थ्रेड काउंट. देयर इज अ 1000 थ्रेड काउंट बेडशीट अवेलेबल. दैट्स प्रीटी कूल. लेट्स ट्राई एंड ऐड दिस टू कार्ट. हमने दो चीज़ें ऑलरेडी कार्ट में ऐड करी हुई हैं. But we can add because this should be very very premium. I don't think a lot of people are selling in the market. King size is for 18,000. Let's add this to cart. So अगर normally आप जाएं शॉप पे जाएं, so they've got their listings is very clear. Bed sheets का अलग section है, bath का अलग है, accessories का अलग है, collections का अलग है. I am ordering 2 bed sheet sets. और एक मुझे बहुत अच्छी चीज़, I wasn't targeting this to come to order from the website. प्रेयर मैट, जाय नमाज जिसको कहते हैं. मुझे आई सॉ दिस एंड आई फील दिस इज़ वेरी गुड फॉर द किड्स एंड आई एम गोना गिफ्ट दिस टू माई डॉटर एंड आई एम गोना सी इंशाल्लाह इफ शी कैन इससे. ये बहुत ज़रूरी होती हैं ये चीज़ें और ये मुझे बहुत अच्छा लगा. तो दैट्स वाई अदरवाइज वी आर नॉट एमिंग टू ऑर्डर दिस. हम शायद होम टेक्सटाइल में इसको लेंगे भी नहीं, रिलीजियस उसके अंदर आएगा, बट बिकॉज आई लाइक समथिंग सो वी गोना ऑर्डर. सो एक प्रिंटेड वेबसाइट हमने ऑर्डर करी है. आई थिंक इसका थ्रेड काउंट 300 था. ये 1000 थ्रेड काउंट वाले जो लोग समझते हैं दे नो के क्वालिटी बहुत ही डिफरेंट होनी चाहिए. एंड देन अ जायनमाज. सो द चेकआउट इज़ प्रीटी सिंपल, द कार्ट इज़ प्रीटी सिंपल. इट्स अ वेरी वेल मेड वेबसाइट. इट्स गुड टू लुक एट, इट्स फन टू गो थ्रू इट. इट्स वेरी सिंपल. मैंने फॉर्म पहले से फिल कर दिया है. पेमेंट पे जाते हैं. लेट्स सी देयर पेमेंट ऑप्शंस. ओके, सो इंटरेस्टिंग. They have the BNPL, buy now pay later, on their website. We are going to have a series of videos on buy now pay later. हम देखेंगे पाकिस्तान में कितनी कंपनीज ऑपरेट कर रही हैं, उन कंपनीज के पैनल्स पे कितने ब्रांड्स हैं, एंड हम उनमें से कुछ सेलेक्ट करेंगे एंड वील मेक अ कंप्लीट सीरीज, अ डिफरेंट सीरीज ऑफ buy now pay later. Right now we're going to select the debit card. We're going to go on pay now. हमने आखिरी 5-6 दफ़ा जो है we've used Alfala, so we're going to now try and use. अच्छा, HBL में एक बड़ा इशू है. कार्ड के पीछे नंबर्स दिए हुए हैं और नंबर्स बिल्कुल मिटे हुए हैं. आई डोंट इवन रिमेंबर व्हाट द नंबर्स आर, बट वी कैन स्टिल ट्राई एंड चार्ज दिस. बट HBL, इफ़ you're hearing this, आपका जो नया डेबिट कार्ड है, द वर्ल्ड डेबिट कार्ड जो है आपका, उसका नंबर्स जो है, माई कार्ड इज़ नॉट मोर देन 3 months ओल्ड बिकॉज मेरा एक्सपायर हो गया था, तो आई गॉट न्यू कार्ड. इट्स नॉट मोर देन 3 months ओल्ड एंड इसकी हालत काफ़ी ख़राब हो गई है ऑलरेडी. एंड कंपेरेटिवली आई हैव अदर कार्ड्स इन माई वॉलेट टू जिनके साथ ये इशू नहीं है. सो एक्सपायरी बहुत मिटी हुई है. अब मुझे 3 है, 5 है, 8 है, समझ भी नहीं आ रहा क्या है, बट ठीक है, हम ट्राई कर लेते हैं. अच्छा, गेटवे इनके पास बैंकल फला का लगा हुआ है. हमें उसूलन बैंकल फला का यूज़ करना चाहिए था कार्ड, बट ठीक है, इट्स ओके. 27,997 का हमारा बिल होगा. इसमें वी एम टू गिव अवे अ लॉट ऑफ थिंग्स, बट आई माइट, इफ़ माई वाइफ डजंट लाइक द बेडशीट, वील रीच आउट टू यू गाइज एंड हम आपको बोलेंगे कि जी हमें हमसे ख़रीद लेंगे डिस्काउंट पे.
but at the moment the intention is to use it myself. So we've got the pin. HBL was quite fast at it. Let's see. Your request is being processed. अल्फला के गेटवे पे मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, इवन एज ए कॉमर्स बिजनेस ओनर, अगर आ जाए कि आपका योर ट्रांजैक्शन इज सक्सेसफुल, डोंट क्लोज द पेज, बिकॉज इट सेज ओवर देयर, वो बोलते भी हैं कि पेज यहाँ क्लोज ना करें, डोंट क्लोज द पेज टिल इट इज रीडायरेक्टेड टू द वेबसाइट. ये देखें, वेबसाइट पे आ गए हम, अब आप कोई मसला नहीं, यू कैन क्लोज द पेज और यू कैन browse elsewhere, but till that happens it's recommended that you don't go back. So pretty simple. Order placement was very easy. Stay tuned, आपको जर्नी भी दिखाते हैं इसकी और हम आपको प्रोडक्ट का रिव्यू भी दिखाते हैं कि how the product was. Stay tuned, we'll be right back.